mainly related with electrocardiogram. So what they generally do, they apply the a particular gel on your body, and then they put transducers. So basically, those are the points they will record your heart movement. So heart cycle, basically there is a rhythm for that, which is called as, and that is an electrocardiogram. It is recorded in terms of electrical signal. That's why it comes as a graph of cardiac rhythm. That's why it is called as electrocardiogram. Fine. यहाँ तक कुछ डाउट है? Fine. So it is electro because electrical signal, cardio because it is related with your heart, gram means it comes like a graph, as you could see over here, figure number 4.10 ECG, right? So it looks like a graph of something. That's why it is called as ECG, electrocardiogram. Fine. So what is the electrocardiogram exactly? It is a continuous stimulation of spherical cells present in right atrium, control the periodic activity of the heart. The complete cycle is known as cardiac cycle. Recording of the electrical activity of heart during cardiac cycle is called as electrocardiogram. That is also known as your ECG. This symbol I dot E dot is also known as that is. You must be aware of it, or just keep in mind. You can use this symbol I dot E dot as that is. So it is a short form for that is. With the help of electrodes, lead attached to the instrument, ECG is recorded. Fine. So what are the waves which are present in that? Okay. There is a P wave. Then there is a QRS wave. There is a T wave. And there is a U wave. What does P wave represent? It is a horizontal portion. P wave is called as baseline. And P wave represents depolarization of atria. And it is the first portion of the ECG. So this particular region is kind of your baseline of ECG. So it represents depolarization of atrial region, and it is the first portion of your ECG. So if P wave is not normal, you will always come to know that there is a problem with the depolarization. There is a problem with the depolarization. Fine. Then there is a QRS part. It is always mentioned as QRS. It is together, though you can see three parts. Q is coming down, R is going up like a peak, and S is again coming down, but it is called as QRS altogether. This portion represents combined result of repolarization of atria and depolarization of ventricles. You are aware of heart structure, right? Atria and ventricles. Yeah, fine. So I will not go into details of that. So QRS part, region from this to this, it is related with repolarization. So you could see repolarization because peak is going up, and depolarization, again peak is going down, of ventricles. So repolarization of atria. So first there is a depolarization of atria over here, right? Then there is a repolarization of atria and depolarization of ventricles. Fine. Up to PQRS, have you understood this part? Yeah. After that, again, whatever is depolarized, your ventricle is depolarized in this region, right? Which is, I am showing you with the mouse. Could you see this? Yeah. So that part again will go under repolarization. So that will be represented by T wave. That will be represented by T wave. So this region, which is going up to this, it is repolarization of ventricles. And after that, U wave is there. It results in, one sec, I will just need to shift this.
यू वेव इज अ रिजल्ट आफ्टर पोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल, मुझे दिख नहीं रहा एक्चुअली, नीचे का लाइन तुम बता सकते हो का क्या है? वेंट्रिकुलर मसल्स. सो यू वेव इज अ रिजल्ट ऑफ आफ्टर पोलर आफ्टर आफ्टर पोटेंशियल इन अ वेंट्रिकुलर मसल. सो दैट इज द फाइनल पार्ट. सो ईसीजी ऐसे रिप्रेजेंट होता है एंड फ्रॉम दिस टू दिस आर इज रिकॉर्डेड. ओके, फॉर हेल्दी पर्सन द इंटरवल ऑफ पी टू क्यू is between 0.1 to 0.2 seconds. So it is all depending on microsecond phenomenon. So ECG is related with microsecond phenomenon. Remember that. So microsecond is obviously part of second. So from PQQ, that P to Q, it is related with 0.1 to 2.2 seconds. Q to R interval should be 0.35 to 0.44 seconds. Then S to T should be between 0.05 seconds. QRS interval should be whole QRS. This interval should be 0.09 seconds. So if anything of this is not getting followed, then you will come to know that either there is a problem with the depolarization of atria or repolarization of atria, depolarization of ventricles or repolarization of ventricles, or there is a problem with the potential difference of near ventricular muscles. Yahan tak samjha? Yahan tak kuch doubt? The chart speed and RR interval of heart rate can be calculated. So RR interval जो हम लोगों ने देखा यहाँ पे from R to this R, okay? क्योंकि यहाँ पे फिर से PQ R आ गया है. So between two R R of QRS part, fine. There is a RR interval और वो कैसे calculate करते हैं? Heart rate per minute is equal to chart speed in mm per second डिवाइडेड बाय आरआर इंटरवल इन एमएम इनटू 60. इसे हम लोग हार्ट रेट पर मिनट कैलकुलेट करते हैं. सो बीट्स पर मिनट जिसको भी बोलते हैं ना हम लोग, वो अपने अभी जनरली अभी कोरोना जो चल रहा है उसमें एक इंस्ट्रूमेंट हम लोग घर पे यूज करते हैं टू मेजर द SpO2 लेवल एंड हार्ट रेट. देखा है क्या वो? ओके, सो इट वर्क्स ऑन लाइक इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी. वो हम हमारे फिंगर्स के बीच में डालते हैं. ओके, उसको हम लोग ऑक्सीजन मीटर भी बोलते हैं, SpO2 मॉनिटर बोलते हैं, या उसको SpO2 मॉनिटर बोलते हैं विच इज पोर्टेबल. इट गिव्स यू रफ आइडिया अबाउट योर ECG ऑल्सो, मतलब हार्ट रेट ऑल्सो एंड ऑक्सीजन कैपेसिटी ऑफ योर बॉडी. सो कितना ऑक्सीजन हम अंदर ले रहे हैं. सो जनरली इट रेंजेस समवेयर अराउंड मोर देन, ऑलवेज मोर देन 95 to 99%. किसी का भी SpO2 100% नहीं होता है, ये रेंज में रहता है. अनलेस एंड अंटिल देयर इज अ प्रॉब्लम विद द ब्रीदिंग, वो 85 के नीचे नहीं जाना चाहिए. इफ इट फॉल्स बिलो 85% देन देयर इज अ प्रॉब्लम विद द ब्रीदिंग. सो देयर इज अ प्रॉब्लम कि लंग में इन्फेक्शन हो गया है, आइदर निमोनिया और सम काइंड ऑफ रेस्पिरेटरी एलिमेंट इज देयर. ठीक है, तो ये आपका हो गया ECG. यहां तक क्लियर है आपको? मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट, इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम. बोलो. हाँ, नो, यू वेव एंड पी वेव इज नॉट द सेम. पी वेव जो है वो
वो पी से स्टार्ट होता है और तुम्हारा वेव यहाँ पे खत्म हो जाता है, यहाँ से फिर से पी वेव स्टार्ट होगा। तो यहाँ से ये जो रीजन है ना, मैं एक बार भी मार्क करके तुमको दिखाता हूँ, यहाँ तक का, ठीक है, ये पी से लेके यहाँ तक का जो वेव है ना, दैट इज योर सिंगल वेव। इसके बाद यहाँ पे फिर से पी आ गया, फिर क्यू आ गया, फिर आर आ गया और फिर टी। वो कंप्रेस कर दिया, इसके लिए तुमको लग रहा है कि वो बहुत पास में है, अदरवाइज इट इज अगेन स्टार्टिंग ऑफ पी क्यू आर एस टी। ये वही है, पी क्यू आर एस एंड टी, ऐसे है वो फिर से, ठीक है। ये जो है ना, ये जो टी है ना, यहाँ पे टी है एक्चुअली, और यहाँ पे फिर से यू है, तो वो एक्चुअली कंप्रेस कर दिया, इसके लिए तुमको बहुत पास में लग रहा है। बोलो। हाँ, नहीं, जनरली हार्ट अटैक में डीपोलराइजेशन हो जाता है एट्रिया का, और वेंट्रिकुलर्स का रिपोलराइजेशन हो जाता है, तो आपका जनरली आर जो है वो फ्लक्चुएट ज्यादा होता है, या फिर क्यू आर एस पे ज्यादा इफेक्ट गिरता है। जनरली आपका पूरा ईसीजी आपका जो रिफ्लेक्ट होगा उसमें टाइम इंटरवल में डिफरेंस गिर जाएगा, बट दैट डिपेंड्स ऑन कि उसका डिग्री क्या है, हार्ट अटैक का डिग्री क्या है और कौन से लेवल का हार्ट अटैक है, क्योंकि हार्ट अटैक में भी लेवल होते हैं, लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3। लेवल 3 इज वेरी मच सीरियस। तो अगर आपको बहुत सीवियर, मतलब किसी को बहुत सीवियर अगर आ गया तो उसका ईसीजी पूरा डिस्टर्ब रहेगा, तो फिर इजीली मतलब पता ही चल जाता है कि ओके देयर इज अ सीवियरिटी, एंड देन अकॉर्डिंग टू हम लोग को मेडिसिन देना पड़ता है टू रिवाइव द हार्ट। सो देयर इज अ मायोकार्डियल इन्फार्क्शन एंड देर इज अ हार्ट अटैक, दोज टू आर डिफरेंट थिंग्स। मायोकार्डियल इन्फार्क्शन में हार्ट मसल की डेथ हो जाती है एक्चुअली, इट इज डिफरेंट देन हार्ट अटैक। पीपल ऑफन गेट कंफ्यूज बिटवीन मायोकार्डियल इन्फार्क्शन एंड हार्ट अटैक, दोज टू आर टोटली डिफरेंट थिंग्स। फाइन, देन वी विल टॉक अबाउट इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम, एज इट इज रिलेटेड विद एन्सेफेलो, ऑब्वियसली इट इज रिलेटेड विद ब्रेन। एंड दीज आर द एक्टिविटीज विच यू कुड सी। ये जो ए में है वो रीजन है, और वो कैसे इंटरप्रेट करते हैं अभी हम लोग देखते हैं। सो दिस इज इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम, सो 1, 2, 3, 4, 5। नाउ द रिकॉर्डिंग ऑफ इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ ब्रेन इज कॉल्ड एज इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम। द इलेक्ट्रोलीड्स आर प्लेस ऑन द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द हेड हुज ईईजी इज टू बी रिकॉर्डेड एंड स्टडीड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जिसी का भी ईईजी निकालना है ना, तो हमेशा क्या बोलते हैं कि जो बच्चे हैं या फिर जो एडल्ट है उनका ईईजी निकालना है, तो उसका प्रोसीजर क्या रहता है कि हमेशा उनका सिर जो है उसपे शैम्पू लगा के वो धोना चाहिए, ओके, और उसके बाद ऑयल नहीं लगाना है, ठीक है, वो चिपचिपा नहीं होना चाहिए। ये कंडीशन कंप्लीट होने के बाद ही हम लोग को उसके ऊपर लीड्स लगा सकते हैं, जो सिर है ना उसके ऊपर हम लोग को लीड्स लगा सकते हैं जहाँ से हम लोग को इलेक्ट्रिकल सिग्नल छोड़ना है और रिसीव करना है सिग्नल, ठीक है। ये सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज है, तो हमेशा ये कंडीशन फॉलो करनी चाहिए। और ईजी में टाइप्स भी होते हैं, जैसे कि स्लीपिंग ईजी भी होता है और अवेक ईजी भी होता है। तो अवेक ईजी में हमारा ब्रेन का फंक्शन अलग तरीके से काम करता है, और हम लोग जब सोते हैं तो हमारा ब्रेन का ईजी अलग तरीके से काम करता है। तो इसमें ये करने का रीजन क्या है कि कभी कभी कोई कोई लोग जब अवेक पोजीशन में होते हैं तो उनको तकलीफ नहीं होता है, बट जब वो नींद में जाते हैं या फिर स्लीप मोड पे जाते हैं तो उनका ब्रेन का एक्टिविटी सडनली कुछ अलग हो जाता है, जिससे उनको तकलीफ होने लगती है, या फिर किसी किसी को नींद में आकड़ी आने लगती है, जिसको हम लोग फीड बोलते हैं। अगर तुमने सुना रहेगा कि नींद में कोई कोई ऐसे बॉडी एकदम क्रैम्प कर लेता है कुछ वजह से, तो वो ब्रेन एक्टिविटी की वजह से होता है बहुत बार, कि कुछ तो माल फंक्शनिंग हुआ सिग्नल का और उस वजह से वो हो गया। तो ऑब्वियसली वो कभी नींद के बाहर नहीं होगा, अनलेस अंटिल दैट पर्सन इज नॉट इन लाइक इन अवेक मोड, उसका ब्रेन का फंक्शनिंग हमेशा नॉर्मली दिखाएगा जब हम लोग उसका ईईजी निकालेंगे, राइट।
तो उसको फिर नींद की दवाई दी जाती है, उसको सुलाया जाता है, एंड इट इज समवेयर अराउंड 30 to 45 मिनट्स का एक्टिविटी जिसमें स्लीप या अवेक मोड का ईजे निकाला जाता है। ठीक है, तो जो दवाई भी देते हैं ना इसके लिए हम लोग ईजे निकालने के लिए, वो दवाई भी वेट के हिसाब से होता है, वेट एंड एज। ओके, एक एक लिमिट के बाहर अगर आपको नींद नहीं आ रही है तो भी वो डोज ज्यादा दिया नहीं जा सकता है, फिर आपको फिर से आना पड़ता है ईजे निकालने के लिए, ये भी इम्पोर्टेंट है। ठीक है, ये जस्ट बैकग्राउंड था, मैं बता रहा था कि ईईजी कैसे निकाला जाता है और उसके लिए क्या करना पड़ता है, उसके टाइप्स क्या है। इसमें वीडियो ईईजी करके भी ऑप्शन आता है। ओके, तो वीडियो ईईजी में एक्चुअली क्या रहता है कि आपका वीडियो लिया जाता है पूरे बॉडी का, और जो ब्रेन का फंक्शनिंग हो रहा है ना, ये जो वेव दिख रहा है आपको, उसका ईईजी साइमल्टेनियस रिकॉर्ड किया जाता है, उसको वीडियो ईजी बोलते हैं। ठीक है, सो फिगर 4.11 शोज पोजीशंस ऑफ इलेक्ट्रोड ऑन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ हेड। तो ये सारे पोजीशंस है जहाँ पे इलेक्ट्रोड्स लगाए जाते हैं। ये पोजीशंस कॉमन रहते हैं एडल्ट में और पेडियाट्रिक पॉपुलेशन में, मतलब बच्चों में। ठीक है, एंड टू रेफरेंस इलेक्ट्रोड्स एट द ईयर A1 एंड A2, सो दीज आर रेफरेंस इलेक्ट्रोड्स, एंड रिमेनिंग ऑल आर योर एक्टिव इलेक्ट्रोड्स यू कुड से। द फ्रीक्वेंसी ऑफ ईजी डिपेंड ऑन मेंटल एक्टिविटी ऑफ द ब्रेन। व्हेन पर्सन इज इन रिलैक्स मूड, ईजी सिग्नल इज कंपोज ऑफ फ्रीक्वेंसी ऑफ 8 हर्ट्स to 13 हर्ट्स, विच इज नोन एज अल्फा वेव्स। ओके, तो जब पर्सन रिलैक्स पोजिशन में रहता है या फिर उसके ब्रेन में कुछ एबनॉर्मल एक्टिविटी या फिर कुछ तकलीफ नहीं रहती पर से इफ यू से, ओके, या फिर उसको कुछ भी डिसीज कंडीशन नहीं है, हम लोग अगर बोले, ओके, तो उसका ईजी का जो फ्रीक्वेंसी रहता है, ये जो फ्रीक्वेंसी तुम देखते हो ना, ये जो वेव फॉर्मेशन है, फ्रीक्वेंसी यू मस्ट हैव स्टडीड इन 10th स्टैंडर्ड, राइट? या राइट, सो व्हाट इज द फ्रीक्वेंसी? इट इज साइकिल पर, फ्रीक्वेंसी इन टर्म्स ऑफ साइकिल्स पर यूनिट टाइम, राइट? सो दैट इज अ फ्रीक्वेंसी, सो इट इज टाइम बाउंड फेनोमेनॉन, सो दैट रेंजेस फ्रॉम 8 हर्ट्स to 13 हर्ट्स, एंड उसको अल्फा वेव बोलते हैं। जब रिलैक्स पोजिशन में रहेगा किसी का ईजी हम लोग निकालते हैं तभी, तो उसको हम लोग बोलते हैं अल्फा वेव। ठीक है, यहाँ पे कुछ डाउट है? यहाँ तक कुछ नहीं समझा ऐसे? मैं एक बात बताना भूल गया था तुमको बहुत पहले, मतलब हर्षदा मैडम हर बार रिकॉर्ड करती है, ऐसे नहीं, मैं बहुत बार मेरे लेक्चर्स रिकॉर्ड करता हूँ, तो मेरा एक चैनल है यूट्यूब पे, अगर तुमको पता रहेगा तो, नोवा बायो करके। तो वहां पे तुमको तुम्हारे लेक्चर, रिकॉर्डेड लेक्चर मिल जाएंगे। ओके, तो ये लेक्चर भी स्टार्टिंग में हमने जो डिस्कस किया वो एडिट करके मैं वहां पे डाल दूंगा। ओके, तो बहुत बार तुमको वो लेक्चर और उसके अलावा भी बहुत सारे लेक्चर्स तुमको मिल जाएंगे, तो अगर तुम्हें देखना है कोई लेक्चर या फिर तुम्हारे फ्रेंड्स को अगर कुछ शेयर करना है, यू कैन ऑलवेज शेयर। वहाँ पे करियर गाइडेंस का भी लेक्चर है मेरा, मतलब आफ्टर बीएससी बायोटेक व्हाट यू शुड डू, और एमएससी बायोटेक व्हाट यू शुड डू, ऐसे सब। तो ये दिस इज अबाउट अल्फा वेव। मूविंग ऑन टू नेक्स्ट पार्ट, व्हेन पर्सन बिकम्स अटेंटिव और अलर्ट, ईजी सिग्नल रेंज चेंजेस फ्रॉम अल्फा टू बीटा, बीटा वेव। फ्रीक्वेंसी इज मोर देन 13 हर्ट्स। डिफरेंट फ्रीक्वेंसी बैंड्स ऑफ अल्फा, बीटा एंड थीटा, डेल्टा, सो दीज आर द फ्रीक्वेंसी वेव। अल्फा का फ्रीक्वेंसी वेव है 18 to 13, बीटा का है ग्रेटर देन 13 हर्ट्स, थीटा का है 4 to 7 हर्ट्स, एंड डेल्टा का है 0.5 to 3.5 हर्ट्स। तो मेडिकल टर्म में अगर रिलैक्स मूड रहेगा या फिर कंफर्टेबल रहेगा, तो आपका जो ईजी रहता है किसी का भी ईजी पर से 8 हर्ट्स to 13 हर्ट्स में रहेगा। अगर वो ज़्यादा अलर्ट हो गया, ओके, या फिर ज़्यादा इनएक्टिव हो गया, तो उसका ऑब्वियसली जो ईजी है वो चेंज होगा। आइदर अलर्टनेस बहुत ज्यादा बढ़ गया किसी का तो 13 हर्ट्ज से ऊपर जाएगा, कम हो गया तो
तो नॉर्मल से नीचे गिरेगा 4 to 7 या 0.5 to 3.5। सो दैट ऑल डिपेंड्स कि एक्टिविटी कैसे रहती है ड्यूरिंग द ईजी टेकन पीरियड। ऑब्वियसली डॉक्टर डू आस्क टू टेक ईजी बिकॉज देर इज सम डिसऑर्डर एंड दैट दे वॉन्ट टू कैप्चर बाई यूजिंग ईजी सिग्नल। ठीक है, यहाँ तक ठीक है, समझाए आपको, कुछ डाउट है? देन इलेक्ट्रोमायोग्राम, ओके, सो जनरली इट इज यूज फॉर मसल वीकनेस, ओके, या फिर मसल स्पैजम। मसल स्पैजम करके कभी सुना है आपने? सीवियर मसल स्पैजम, और ये दिस इज बिकॉज ऑफ मस्कुलर डिसऑर्डर्स बेसिकली। सो व्हेनेवर से डिसऑर्डर, देर इज अ डिफरेंस व्हेन वी कॉल इट एज अ डिसऑर्डर एंड डिसीज। पता है आपको वो दोनों में का डिफरेंस? When do we call it as a disorder and when do we call it as a disease? कब बोलते हैं? हाँ, exactly. It is genetic or only genetic. So disorder is mainly related with the various types of mutation. It could be chromosomal aberration. और सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म, इन्वर्जन डिलीशन, इंसर्शन डिलीशन इन टर्म्स ऑफ एसएनपीस एंड माइक्रो एंड मैक्रो डिलीशंस एंड सो ऑन। ओके, सो दोज आर पार्ट ऑफ और टिलोमरेज डिलीशन। सो दोज एवरीथिंग कम्स अंडर डिसऑर्डर व्हेन इट इज रिलेटेड विद योर जेनेटिक लेवल, जेनेटिक लिंकेज, एंड वॉट एवर इज रिलेटेड विद अदर दैन जेनेटिक इज डिसीज। सो डिसऑर्डर इज majority of the time results because of many genetic factors. कोई भी एक genetic factor नहीं होता है बहुत बार की disorder cause करने के लिए वो हो जाएगा, और बहुत सारे symptoms रहते हैं disorder में। disease में causative organism रहता है majority of the time, जैसे कि तुमने बताया, it could be malaria, it could be because of plasmodium vivax, plasmodium falciparum, it could be dengue, so mosquito का मॉस्किटो बॉर्न वायरस रहेगा, ओके, इट कुड बी चिकनगुनिया वायरस, इट कुड बी एनी जूनोटिक बेस्ड ऑर्गेनिज्म स्प्रेड वायरस जो स्प्रेड करते हैं वो रहेगा, ऐसे रहता है। दैट इज द मेन डिफरेंस बिटवीन डिसीज एंड डिसऑर्डर। इलेक्ट्रोमायोग्राम जो रहता है, इट इज रिलेटेड, मायो इज रिलेटेड विथ मसल, एंड ऑब्वियसली इलेक्ट्रोमायोग्राम इज इलेक्ट्रिकल मसल रिलेटेड ग्राफिक। So that is electromyogram. So it gives you an idea about electrical activity of a muscle when muscle contraction takes place as a electromyogram. Such potentials are measured on the surface of body and directly from muscle of interest with the help of sharp needle electrodes. The electrode collects all the potential within the range. Therefore, amplitude of EMG is the sum of all action potential generated at instant. The various action potentials created around the electrode within its range have high positive and negative polarities. Sometimes these signals add and sometimes these signals cancel. Hence, the waveform of EMG appears similar to the noise waveform. So, 4.2 is schematic diagram of EMG. So, this is the schematic diagram. You could see these are the electrodes. So, over here, and these are the stimulators. So, आपको ये region से लेके ये region, इसका अगर आपको कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन अगर देखना है तो आप उसको ईजी से कनेक्ट करोगे, सॉरी ईएमजी से कनेक्ट करोगे इलेक्ट्रोड से, और आप उसका वेव फॉर्म देखोगे। तो हम लोग अभी वेव फॉर्म देखते हैं। तो एक्शन पोटेंशियल आपने पढ़ा है, राइट? मैंने ही सिखाया था शायद एक्शन पोटेंशियल, पढ़ा है ना? एक्शन पोटेंशियल में क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन पता चलता है आपको, वो बहुत बार होता है बिकॉज ऑफ चेंज इन आयन चैनल। आयन का कॉन्सेंट्रेशन अंदर या बाहर सेल के चेंज हो जाएगा तो वो पोटेंशियल जनरेट करेगा और सिग्नल पास करेगा, राइट? सो वो हम लोग ईएमजी से
पता कर सकते हैं। तो मसल का कॉन्ट्रैक्शन, इसका एक्चुअली यहाँ पे ग्राफ नहीं दिया गया है, तो इसके ग्राफ से हम लोग को पता चलता है इट इज समवेयर सिमिलर टू योर ईसीजी ग्राफ, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। यहाँ पे आपको पता चलता है कि कॉन्ट्रैक्शन या रिलैक्सेशन बराबर से हो रहा है क्या वेव पोटेंशियल के सिग्नल के, तो वो सिग्नल भी ऐसे ऐसे ही रहता है। तो बाय डिफॉल्ट जो सिग्नल रहेगा उसका फ्रीक्वेंसी देखेंगे और पोलराइजेशन देखेंगे और डीपोलराइजेशन देखेंगे, तो वो सिग्नल भी ऐसे ही रहता है। इलेक्ट्रो रेटिनोग्राम, ओके, सो इट इज मेनली रिजल्टेड, अगर आपको रेटिना का कुछ प्रॉब्लम है, मतलब किसी को अगर आँख में कुछ प्रॉब्लम है या विजन में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, ओके, एंड दैट इज बिकॉज ऑफ द जो प्रेशर है हमारे रेटिना पे, वो प्रेशर की वजह से कभी कभी विजन ब्लर हो जाता है या फिर दिखना बंद हो जाता है, तो डॉक्टर बोलते हैं कि डू योर ERG, ओके, एंड फिर आप हमको पता चलता है कि हमारे आँख के ऊपर क्या प्रेशर है और वो किस वजह से हो रहा है और उसके लिए कुछ कर सकते हैं या नहीं, तो तभी ERG करते हैं। ये बहुत रेयरली होता है लेकिन इट इज वेरी मच इम्पोर्टेंट। कभी कभी अगर ERG करने को बोला, अगर ERG नहीं किया तो देर इज अ गुड अमाउंट ऑफ चांस कि विजन लॉस भी हो सकता है। इन रेयरिटी है ये होने का, लेकिन हो सकता है। डायबिटिक रेटिनोपैथी करके एक कंडीशन होता है डायबिटिक पेशेंट का, अगर आपने सुना रहेगा, सुना है। डायबिटीज में बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, जैसे कि फिंगर या टो नेल्स पे प्रॉब्लम हो जाता है या फिर रेटिना पे प्रॉब्लम हो जाता है, तो डायबिटिक रेटिनोपैथी उसको बोलते हैं। तभी भी ERG करने की सलाह दी जाती है, या फिर विजन ब्लॉक हो जाता है या फिर विजन इम्पेयरमेंट हो जाता है बिकॉज ऑफ इंजुरी बोलो या फिर BP बोलो, हाई ब्लड प्रेशर की वजह से वगैरह, तभी भी ERG करने को बोलते हैं। तो इट इज अ रिकॉर्डिंग ऑफ इलेक्ट्रिकल सिग्नल और अ पोटेंशियल चेंज ड्यू टू मूवमेंट ऑफ आई व्हेन आई इज एक्सपोज टू लाइट। तो आग जब लाइट को एक्सपोज होती है तो उसका जो सिग्नलिंग पैटर्न है वो चेंज हो जाता है, दैट वी रिकॉर्ड इन ERG। वन इलेक्ट्रोड इज प्लेस एट द ईयर और अ फोरहेड एंड अदर इज प्लेस इन अ कॉन्टैक्ट विद इन द कॉन्टैक्ट लेंस विच इज ऑन द कॉर्निया। ERG सिग्नल इज सम ऑफ मेनी सिग्नल्स विच आर प्रोड्यूस इन साइड द आई, देयर फोर इट इज अ कॉम्प्लेक्स एज कम्पेयर टू नर्व एक्सॉन सिग्नल एंड इट इज शोन लाइक दिस। सो दिस इज बेस्ड ऑन टाइम अगेन एंड दिस इज 0.5 mV। सो देर इज अ ए वेव, बी वेव एंड सी। सो बेसिकली ये जो हमको दिख रहा है ना, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, दिस इज नॉर्मल ERG। नॉर्मल पर्सन का अगर हम लोग इलेक्ट्रोरेटिनोग्राम देखेंगे तो ये ऐसे दिखता है। अगर इसमें कुछ भी प्रॉब्लम हो गया, ओके, तो वो एबनॉर्मल दिखेगा। तो यहाँ पे वो ज्यादा नीचे जाएगा और यहाँ पे वो ज्यादा नीचे जाएगा और ज्यादा ऊपर जाएगा एंड वाइस वर्सा, ये कंडीशन में नहीं रहेगा। तो जैसे कि हम लोगों ने ECG में देखा था, राइट, तो ECG में कैसे ये वेव ऊपर नीचे जाते हैं एबनॉर्मल कंडीशन में, सेम वे यहाँ पे भी वैसे होगा, ठीक है। तो इट इज मेनली रिलेटेड विथ, अगर आँख का कुछ प्रॉब्लम रहेगा टू स्टिमुलस ऑफ लाइट, बेसिकली उसको आई स्टिमुलस बोलते हैं, लाइट स्टिमुलस बोलते हैं, आँख का जो कॉर्निया है उसका मूवमेंट होना चाहिए, राइट, स्टिमुलस टू आई। कभी कभी आपने अगर देखा रहेगा लोग आंखों में बैटरी मारते हैं डॉक्टर और कॉर्निया घुमाने को बोलते, तो जैसे जैसे जिस तरफ लाइट घूमेगा उस तरफ हमारा रेटिना मूवमेंट होना चाहिए, राइट। तो अगर वो स्विफ्ट नहीं हो रहा या बराबर से नहीं हो रहा है देन दे आस्क टू गो अहेड विद द ERG, या फिर बहुत ज्यादा रेडनेस रहेगा और आंख, जब हम लोग लाइट देखते हैं तो लाइट देख के अगर हमारी आंख को बहुत ज्यादा तकलीफ हो रहा है, वी ट्राई टू क्लोज इट, देन ऑल्सो दे आस्क टू डू द ERG। फाइन, यहाँ तक कुछ नहीं समझा? फाइन, तो ये यहाँ तक हमारा वो लेक्चर खत्म हो गया है। अभी तुमने जो पार्ट भेजा था तो इसके आगे का लेक्चर मैं नेक्स्ट वीक में ले लूंगा। ये तुम्हारा
सिलेबस का कौन सा पार्ट है तुम बता पाओगे क्या?